का पावर में स्वागत है। तो गाइस आज हम लोग एक टूटे हुए बैट को करेंगे रिपेयर, वो भी एक प्लास्टिक की बोतल से। तो वीडियो में आया मज़ा था, एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे चाहिए हम लोग को दो चीज़ का जरूरत है, जो है एक प्लास्टिक का बोतल और यहाँ पे हमारे पास एक बैट जो कि देखिए यहाँ पे टूटा हुआ है। इसी में हम लोग बोतल को 3 वाइड में डिवाइड करके इसमें फंसा के फिर आगे से इसको पिघला देंगे। देखिए यहाँ पे हो गया है बैटरी भी। हमने गैस पे इसको हटा के इसको चिपका दिया है। इसमें हल्का हल्का इसमें गरम तो ये देखिए ऐसा हो गया है, ऐसा देखिए। तो अब है इसकी टेस्टिंग की बारी। तो चलिए करते हैं टेस्ट, चलिए करते हैं। तो गाइस चलिए करते हैं टेस्ट। सब कुछ हमारा रेडी है, बॉलर भी रेडी है, बैट्समैन। तो चलिए करते हैं टेस्ट। चार शॉट्स खेले हैं, तो बैट एकदम परफेक्ट है। तो वीडियो में आपको आया हो मजा तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। ऐसे ही मैं वीडियो